بسم الله الرحمن الرحيم باب في الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وعن عمرو بن العاص رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول من صلى علي واحدة من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي عليه وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فان صلاتكم تبلغني حيث كنتم او كما قال عليه الصلاه والسلام جناب رساله مآب علیہ افضل الصلاۃ و اسکا التسلیم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود و سلام کا بیان. اللہ تعالی نے ساری دنیا پر جو احسانات فرمائے ہیں اور دنیا والوں پر ان میں سب سے بڑا احسان اور سب سے بڑا کرم انبیاء کرام علیہم الصلوات و تسلیمات کو دنیا میں ہدایت کے لیے بھیجنا ہے, اور ان میں بھی سب سے اعلیٰ, سب سے افضل, سب کے امام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود باوجود ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا کی ہدایت کے لیے, رہنمائی کے لیے, قیامت تک کے آنے والے انسانوں کو جنت میں لے جانے کے لیے بھیجا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا کرم یہی ہے کہ اس نے بندوں کی ہدایت کے لیے ہدایت والوں کو بھیجا, ہدایت دے کر ان کو بھیجا, اور ان میں سب سے آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں مبعوث فرمایا. اور ساری دنیا میں جہاں کہیں بھی جس گوشے میں ذرا بھی کچھ خیر ہے, بھلائی ہے, انسانیت ہے اور ہدایت ہے, یہ سب جناب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا دیا ہوا تحفہ ہے, اور آپ کی محنت اور جد و جہد کا ثمرہ ہے, اور آپ کی برکات کا نتیجہ ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے سلسلے میں کوشش کا حاصل ہے. چاہے وہ کسی اعتبار سے ہو, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. خود قرآن جی نے فرمایا گیا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, آپ کو سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے, تو انسانوں کے لیے بھی آپ کی رحمت ہے, جانوروں کے لیے بھی آپ کی رحمت ہے, نباتات کے لیے بھی آپ کی رحمت ہے, جمادات کے لیے بھی آپ کی رحمت ہے. آپ کی رحمت اتنی عظیم الشان ہے اور
इतने आलमों के लिए है जिसका तसव्वुर भी हम और आप नहीं कर सकते। तो जो सरापा रहमत है जिसको खुदा ने रहमत बनाकर भेजा, फबीमा रहमतिम मिनल्लाह लिंत लहू, यहाँ पर भी रहमत के अल्फाज से आपको याद किया गया है कि अल्लाह की तरफ से जो आपको रहमतें मिली हैं, जो रहमत मिली है और उससे जो आपको मकामात मिले हैं, जो आपको दिल का गुदाज मिला है, जो आपको दर्द मिला है, वो गोया कि उसी रहमत का नतीजा है और उससे आप सरापा रहमत हो गए हैं। तो आपका एहसान गोया कि हर इंसान ही पर नहीं, कायनात के हर जर्रे पर है। कोई चप्पा, कोई कता अर्ज और कोई इलाका ऐसा नहीं है जिस पर रसूल पाक अलैहिस्सलाम का एहसान न हो। आज जहाँ कहीं भी कुछ भी बहार है वो रसूल पाक अलैहिस्सलाम का दिया हुआ हदिया है, चाहे वो अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से इंसानी हकूक़ की बाजियाबी का मसला हो या जानवरों पर रहम खाने के सिलसिले के कवानीन हो, चाहे शजरकारी की मुहिम हो, इन सब को अगर आप देखेंगे तो सिरा मिलेगा रसूल पाक अलैहिस्सलाम के। इन तमाम चीज़ों में अगर किसी ने रहनुमाई की है तो रसूल पाक अलैहिस्सलाम की ज़ात के बाला सिफात है। इसलिए आपका एहसान हर जर्रे पर है, हर चप्पे पर है, हर कितए ज़मीन पर है और इंसान पर तो है ही, और इंसानों पर भी, इंसानों में भी जितने तबके हैं सब पर है, सारे इंसानों पर आपका एहसान है। औरतों का मसला आजकल बड़े ज़ोरों पर है, औरतों की आज़ादी का मसला, अगर औरतों को किसी ने हुकूक दिलाए हैं तो रसूल पाक अलैहिस्सलाम, वरना दुनिया में जहाँ कहीं औरत थी पामाल थी और उसका मिसयूज़ हो रहा था, गलत इस्तेमाल उसका हो रहा था, चाहे अरब हो, चाहे हिंदुस्तान हो, चाहे रोम हो, चाहे यूरोप के खत्ते हों, इन सब में औरत का हाल जो था वो था। उसके बाद ग़ुलामों का हाल जो था, उनके साथ जो सलूक हो रहा था वो आखिरी दर्जे का था। ग़ुलामों को भी अगर किसी ने हक़ दिया है सबसे पहले तो रसूल पाक अलैहिस्सलाम। यूरोप के ग़ुलामों पर ज़ुल्म करने में इस हद तक पहुँच गया था कि वहाँ की बाज़ दावतों में ग़ुलाम जलाए जाते थे और उनकी रोशनी में खाना खाया जाता था। यही यूरोप वाले जो बड़े दावे करते हैं और आज इंसानी हकूक़ का उन्होंने बड़ा नारा दे रखा है, और जाहिर है कि नारा खोखला है, अंदर से डार्क हैं और बिल्कुल सियाह हैं, ऊपर से चाहे कैसे ही कुछ हो, इसलिए कि नाम लेने से थोड़ी काम चल जाएगा जब तक के काम न किया जाए। तो ये तो इनके करतूत रहे हैं, वहाँ से निकाला किसने? अगर रसूल पाक अलैहिस्सलाम तशरीफ़ न लाए होते तो ग़ुलामों के हुकूक़ कौन जानता और इनको उनके हुकूक़ कौन दिलाता? गरज के इस वक्त ये मौका नहीं है कि आपके एहसानात को याद दिलाया जाए, यहाँ तो सिर्फ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम के तोहफे के सिलसिले में जो कुछ फरमाया गया है कुरान में और हदीस में वो अर्ज़ करना है। और ये भी बताया, इसलिए तमहीद जो मैंने बांधी है वो इस वजह से कि जब इतना बड़ा मोहसिन है रसूल पाक अलैहिस्सलाम की ज़ात वाला सिफात एहसान की इस अजीम शान मकाम पर फायद है कि आप जैसा मोहसिन न पहले कोई हुआ, न आपके ज़माने में था, न आज तक कोई हुआ, न क़यामत तक कोई होगा, आपसे बढ़कर एहसान करने वाला कोई हुआ ही नहीं है। तो आपका एहसान अगर हम न जाने और चुकाने की हम कोशिश ना करें तो हमसे ज़्यादा एहसान फरामोश दुनिया में कोई पैदा नहीं। ये है असल बात कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा मुहसिन और आप जैसा एहसान करने वाला, करम करने वाला, रहम करने वाला, मेहरबानी करने वाला, मोहब्बत करने वाला, उम्मत का दर्द रखने वाला, एक एक की फ़िक्र करने वाला, कमज़ोरों का साथ देने वाला और कमज़ोरों के साथ रहने वाला, उसका एहसान कितना बड़ा होगा। तो अल्लाह ताला का करम उस पर देखिए
मेहरबानी करने वाले के ऊपर जिसने मेहरबानी की है तो उसका कर्म कितना बड़ा होगा। तो उसी कर्म का नतीजा ये है कि अगर हम में से कोई रसूल पाक अलैहिस्सलाम के इस एहसान को न जानता तो एहसान फरामोश होता, और एहसान फरामोश होता तो गर्दन जदनी के लायक होता, यानी ऐसे एहसान फरामोश की गर्दन मार दी जाती और दुनिया में और आखरत में दोनों जगह जरील व पार कर दिया जाता। लेकिन अल्लाह ताला को यहाँ पर भी अपनी उम्मत का ख्याल आया तो अल्लाह ताला ने जो नमाज हमको अता फरमाई उसी में हुक्म दे दिया कि सलातो सलाम पढ़ो। यानी बाद ऐसे बदबख्त हो सकते थे जो रसूल पाक अलैहिस्सलातो सलाम पर दुरूद व सलाम न भेजते तो अल्लाह ने फ़र्ज कर दिया, नमाज फ़र्ज कर दी और नमाज में दुरूद व सलाम ज़रूरी करार दे दिया। अब अगर आप कोई चाहे ना चाहे फिर भी सर दुरूद व सलाम का तोहफा तो भेजना ही है। तो ये अल्लाह का करम है कि हर आदमी जो नमाज पढ़ेगा वो दुरूद व सलाम का तोहफा भी आपको भेज देगा। लेकिन अब यहाँ पर यह भी है कि जब ऐसा कोई बड़ा होता है तो उसको छोटा पेश क्या करे। मसला ये बहुत बड़ा पेश आता है कि अगर कोई बहुत अजीम शान शख्सियत का मालिक है और गैर मामूली अल्लाह ने उसको नवाजा है और मालामाल किया है, अगर आप उसकी खिदमत में जाएं और कुछ पेश करना चाहें तो कुछ शर्मा जाएंगे आप, इनको पेश क्या करें जिनसे खुद हमको सब मिल रहा है। यानी दुनिया में जिसको जो कुछ मिला है सब तो फैल है रसूल पाक अलैहिस्सलाम का, तब उनकी खिदमत में हम क्या पेश करें। तो अल्लाह ताला ने फरमाया मैं बताता हूँ तुम क्या पेश करो। तो आपने दुरूद व सलाम के अल्फाज दे दिए जो आसमान से नाजिल हो गए कि ये दुरूद व सलाम का तोहफा जाकर पेश कर दिया करो। इससे एक तो तुम्हारी एहसान शनासी का पता चलेगा और दूसरे क्योंकि वो मोहसिन है और उनको अगर कोई थोड़ा भी देगा तो उनका ऊपर जो बैठा हुआ है मेहरबान और करम वाला खुदा वो पलट कर अपने महबूब को, तो उसके महबूब को जो तुम्हारा भी महबूब है तुमने कुछ दिया तो 10 गुना तुमको वहाँ से पलट कर दे देगा। तो अगर तुम दोगे भी तो जाहिर है करम वाले के यहाँ से कोई बग़ैर लिए तो आता नहीं। तो एक बात तो ये कि अल्लाह ताला आपको 10 रहमतें अता फरमाएगा। गोया कि 10 गुना सीधा सीधा मिल गया। और एक इसमें नुकता और अजीम शान है कि जब आदमी इतना बड़ा होता है और इतना बड़ा मोहसिन होता है जिसके तुफैल में सब कुछ मिला और हम गोया कि इंसान उसके तुफैल में है और हमारे जो कुछ काम बन रहे हैं वो उसके तुफैल में बन रहे हैं, जब इतनी बड़ी शख्सियत होती है तो ख़तरा इस बात का होता है कि उसी के आगे आदमी सर झुकाने लगे, उसी से मांगने लगे और उसी से सवाल करने लगे। तो ये भी अल्लाह ने इंतज़ाम किया कि एक तरफ तो ये तोहफा किस तरह पेश करना है वो अल्फाज दे दिए और दूसरी तरफ ये भी बता दिया मांगना तुमको खुदा से है उनसे नहीं है। यानी जो उम्मत उनके लिए दुआ करेगी वो उनसे दुआ क्यों करेगी। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ कर रही उम्मत कि ए अल्लाह हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमतें नाजिल फरमा दे, उन पर दुरूद व सलाम की बारिश नाजिल फरमा दे। तो जाहिर है कि जो उम्मत खुद अल्लाह से मांग रही है अपने रसूल के लिए तो रसूल से तो नहीं मांगेगी। यही ये बात भी शिर्क से ही बचा लिया कि तुमको खुदा से मांगना है और खुदा के किसी भी बंदे से नहीं मांगना है, चाहे वो रसूल हो या फरिश्ता हो या वली हो या कुतुब हो या अब्दाल हो या किसी भी मकाम पर फायद हो, मांगना सिर्फ खुदा से है गैरुल्लाह से नहीं मांगना है। तो एक तो तोहफा अता फरमा दिया, दूसरे शिर्क से ही बचा लिया। अल्लाह अकबर। आप देखें करम बालाए करम और रहमत बालाए रहमत, इससे बढ़कर क्या होती है। एक रहमत तोहफा दुरूद व सलाम का आता फरमाया और दूसरी रहमत ये फरमाई कि अल्लाह ताला ने ऊपर से ऐसा निज़ाम बना दिया कि अल्लाह के अलावा कोई किसी से कुछ ना मांगे। इसलिए कि अल्लाह ताला ने शिर्क को माफ़ न करने का ऐलान फरमा दिया है कि अगर कोई अल्लाह को छोड़कर किसी और से मांगेगा, पेशानी टेकेगा, हाथ फैलाएगा गैरुल्लाह, तो अल्लाह उसको माफ़ नहीं करेगा चाहे कितना अच्छा काम करके आए। ये तो छोड़ना ही पड़ेगा, शिर्क को तो छोड़ना ही पड़ेगा। इसी वजह से आप ये देखिए कि जब रसूल पाक अलैहिस्सलाम दुनिया से तशरीफ़ ले जाने लगे तो आपने इंतकाल के वक्त 3 वसीयतें फरमाईं।
जो इंतकाल के वक्त वसीयतें आपकी आती हैं वो तीन तरह की हैं और तीनों गैर मामूली हैं। एक का ताल्लुक अकीदे से है, दूसरे का ताल्लुक इबादात से है, तीसरे का ताल्लुक मामला से है, और ये तीन ठीक हो जाए तो सब ठीक हो जाएंगे। और इनमें भी बुनियादी तीन चीज़ें क्या रखी गई, तो एक तो बताया कि लानतुल्लाहि अलल यहूदी वन नसारा इत्तखदु कुबूर अंबियाइहिम मसाजिद फला तत्तखदु कब्री ईदा वला तत्तखदु कब्री मस्जिदा औ कमा कल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। आपने फरमाया देखो यहूद और नसारा पर खुदा की फिटकार और खुदा की लानत, इसलिए कि उन्होंने अपने अंबिया की कब्रों को सजदा गाह बना लिया, कब्रों के ऊपर जाकर सजदा करने लगे, देखो मेरी कब्र को सजदा मत बनाना, मेरी कब्र को सजदा गाह मत बनाना, जश्न गाह मत बनाना। दोनों बातें कहीं दोनों रिवायतें हैं, यानी सजदा गाह मत बनाना, आके सजदा न करना और कब्र पे जश्न न करना, दोनों बातों को मना कर दिया गया। तो अब ज़ाहिर है जब अल्लाह के रसूल ने अपने मुतालिक ये फरमा दिया कि मेरी कब्र को सजदा न करो, तो ज़ाहिर है अल्लाह के रसूल से सब नीचे हैं, तो किसी और की कब्र को क्यों सजदा कोई करे। अब जो करता है वो शिर्क करता है, ये बिल्कुल खुला हुआ मसला है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी वक्त में ये वसीयत फरमाई, जब दुनिया से आप तशरीफ़ ले जा रहे थे और जब दुनिया से तशरीफ़ ले जाए तो मोहसिन आदम सबसे बड़ा एहसान जो होगा वो बता जाएगा कि इस वक्त सबसे अहम काम जो है वो समझ लो कि तुम्हारी ये पेशानी गैरुल्लाह के सामने न टिकनी चाहिए, किसी कब्र के आगे नहीं झुकनी चाहिए और किसी भी पत्थर के आगे नहीं झुकनी चाहिए, किसी भी गैर के आगे नहीं झुकनी चाहिए, इंसान हो, पत्थर हो, दरख्त हो, दरिया हो, पहाड़ हो, इंसान हो, कोई जिन हो, कोई भी हो, किसी के आगे पेशानी नहीं टेकी जाएगी। ये अकीदा बिल्कुल दुरुस्त कर दिया आपने। और फिर दो बातें और फरमाई, अस्सलात वमा मलकत अयमानुकुम, देखो नमाज की पाबंदी करना, नमाज की पाबंदी करना, इसलिए कि जो नमाज की पाबंदी करेगा तो और चीज़ों की ज़रूर पाबंदी करेगा। जो नमाजी होगा वो रोज़ेदार होगा, जो नमाजी होगा वो हज करने वाला भी होगा, जो नमाजी होगा वो ज़कात देने वाला भी होगा, और जो नमाजी होगा बुरे कामों को छोड़ने वाला भी होगा। ऐसे कि नमाज अगर अच्छी पढ़ेगा तो ये सब चीज़ खुद हो जाएगी, तो नमाज सबसे आला है, इसलिए नमाज पढ़ो। आखिर में दिया और मामला से ताल्लुक़ रखने वाली चीज़ ये फरमाई, देखो जो तुम्हारे मातहत हैं उनका ख्याल रखना, गुलामों का ख्याल रखना, उन पर जुल्म ना हो, सितम ना हो, मजदूर पर, कमज़ोर पर, और ख़ासतौर से गुलाम सबसे ज़्यादा कमज़ोर, जो बिल्कुल लाचार और नाचार मजबूर होता है उसके मुतालिक आपने फरमा दिया, उसका खूब ख्याल रखना, देखो उसके हुकूक पामाल ना होने पाए। तो जाहिर है जो गुलाम का ख्याल रखेगा वो अपने माँ बाप का ख्याल तो और रखेगा, ये तो बहुत बड़ी बात है कि गुलाम का ख्याल रखें, अम्मा अप्पा का रखें। तो आपने इसीलिए फरमाया कि गुलाम का ख्याल रखो, कि जो गुलाम का ख्याल रखेगा, अपने मातहतों का ख्याल रखेगा, तो जाहिर है कि अपने माँ बाप का, अपने भाई बहनों का, अपने पड़ोस वालों का, अपने दूसरे हक वालों का ख्याल क्यों नहीं रखेगा। तो ये तीन बातें आपने आखिर में फरमाई, तो इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा बढ़कर से आपसे ज़्यादा बढ़कर कोई एहसान वाला न हुआ है न होगा, उसका पूरा आपने ख्याल रखा। तो अब आपने फरमाया कि तुम मेरा भी ख्याल इस तौर पर रखो जो असलन तुमको फ़ायदा पहुंचाएगा, और अपना ही वो ख्याल रखना है कि दुरूद व सलाम मुझ पर भेजा करो, इसलिए कि अल्लाह ताला भी और उसके फरिश्ते भी नबी पर दुरूद भेजते हैं, यानी नबी की तारीफ़ करते हैं, अल्लाह की तरफ से तारीफ़ आती है नबी की और रहमतें नाजिल होती हैं नबी पर और सलाम आता है नबी पर, और जो मलाइका हैं फरिश्ते हैं वो भी नबी के लिए दुआ करते हैं। तो ए ईमान वालों, तुम भी नबी पर दुरूद भेजो और उसके सामने और उसको सलाम करो और उस पर सलाम भेजो, दुरूद भेजो और सलाम भेजो, और उसके बाद फिर दुरूद और सलाम का तरीक़ा भी सहाबा ने आपसे पूछ लिया। सलाम तो खैर नमाज में आ गया, जिसको हर नमाजी पढ़ता है, जो नमाज पढ़ता है वो सलाम पढ़ता है, दुरूद भी पढ़ता है, लेकिन अगर कोई उससे आगे बढ़ना चाहे, क्योंकि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने भी फरमाया मुझसे सबसे ज़्यादा करीब वो होगा क़यामत में जो मुझ पर ज़्यादा दुरूद भेजने वाला होगा। अब ये बशारत मिल गई, ज़ाहिर है कि ऐसे मोहसिन के साथ हर आदमी रहना चाहता है, ऐसे महबूब के साथ हर आदमी
उसकी मैयत हासिल करना चाहता है, तो आपने फरमा दिया उसका तरीका ये है कि मुझ पर दुरूद भेजो। शमाइल में आता है कि आपसे सबसे ज़्यादा करीब वो होता था जो सबसे ज़्यादा खैरख्वाह होता था, तब वह अगर मामला पड़ जाए तो सबके साथ भला चाहने वाला, सबका अच्छा चाहने वाला, जो जितना ज़्यादा होगा वो उतना नबी के करीब होगा, और फिर दुरूद भेजने वाला वो नबी के करीब होगा, तो अमली तौर पर खैरख्वाह आदमी बन जाए और ज़बान से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुरूद पढ़ने वाला बन जाए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मईयत और आपका क़ुर्ब और नज़दीकी अल्लाह के यहाँ क़यामत में उसको हासिल हो जाएगी, जिसके लिए सहाबा तो तड़पा करते थे, और आज भी जिनको रसूल पाक अलैहिस्सलाम से मोहब्बत है, ताल्लुक़ है, वो आज भी याद कर करके तड़प जाते हैं कि हमको भी आपका क़ुर्ब नसीब हो जाए। तो ये फरमाया, और उसके साथ साथ ये भी आपने फरमा दिया कि वो उसकी नाक खाक आलूद हो, वो एक बद्दुआ भी आपने दी जिसके सामने मेरा नाम लिया जाए और फिर वो दुरूद न पढ़े, यानी इससे ज़्यादा बड़ा बुख़ल क्या होगा और ना एहसान शनासी क्या होगी कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम का नाम नामी इसमें गरामी अहमद व मोहम्मद व महमूद लिया जाए, और मोहम्मद खुद कह रहा है कि काबिल तारीफ़ है, ज़रा करो तारीफ़ वो खोल दो, और फिर भी आदमी चुप बैठा रहे, और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उसके ज़बान से नहीं निकले, कितने अफसोस की बात है। जब भी नाम नामी इसमें गरामी आए तो नाम आते ही मोहब्बत का जैसे एक चश्मा जारी हो जाता है, मोहब्बत का एक फव्वारा जैसे जारी हो जाता है, वो कैफियत महसूस करनी चाहिए कि नाम मोहम्मद से मोहब्बत हो। मोहब्बत मोहम्मद ये लाजिम मलजूम है कि जो मोहम्मद कहेगा मोहब्बत से कहेगा, जो मोहब्बत से कहेगा तो मोहम्मद कहेगा, तो मोहम्मद से मोहब्बत ऐसी हो कि जब नाम नामी इसमें गरामी आए तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़बान पर फौरन आए। तो ये फरमाया कि जिसके सामने मेरा तस्करा किया जाए और उसके बाद वो दुरूद न पढ़े तो उसकी नाक खाक आलूद हो, तो ऐसे में हर साहिब ईमान की ज़िम्मेदारी होती है कि दुरूद पढ़े। फिर आपने फरमाया कि सबसे ज़्यादा जुमा सब तुम्हारी दिनों में सबसे अफजल है, तो उसमें मुझ पर दुरूद ज़्यादा भेजा करो, मुझ पर दुरूद ज़्यादा पढ़ा करो, क्योंकि तुम्हारा दुरूद मेरे पास आता है, पेश किया जाता है। साहबा ने पूछा, अल्लाह का रसूल आपका हमारा दुरूद कैसे पेश किया जाता है, जबकि आप कब्र में जाकर आप मिट्टी में मिल गए? तो आपने फरमाया कि अंबियाए कराम के जिस्म जो हैं वो मिट्टी नहीं खाती, अंबियाए कराम का जिस्म बाकी रहता वैसे ही का वैसे ही। अब अगर कोई दुरूद पढ़ता है यहाँ से और सलाम भेजता है तो आपका ये दुरूद और सलाम मलाइका आपकी खिदमत में पेश करते हैं। ये हदीस में है, बाकायदा कुछ मलाइका मुकर्रर हैं जो आपके दुरूद और सलाम को लेकर वहाँ पहुँचते हैं और कब्र शरीफ में जाकर पेश करते हैं कि फला फला ने दुरूद भेजा है आपको, ये तोहफा भेजा है, तो आप कबूल फरमा लें तो क्या कह रहे हैं, जिस कदर मोहब्बत के साथ, वफा के साथ और ताल्लुक़ के साथ दुरूद और सलाम पढ़ा जाएगा उतना ही आप खुश होंगे और उतना ही हमको रिटर्न मिलेगा। रिटर्न भी इसलिए कि अल्लाह ने ऐसा मामला रखा है कि एक दफ़ा रहमत की दुआ करें आप तो ऊपर से फौरन बरसात होती है। आपने देखा होगा कि अभी आज ही इत्तेफाक 15 अगस्त भी है, 15 अगस्त में भी झंडे खोले जा रहे होंगे, मैं भी बाज़ जगह खोल चुका हूँ, तो झंडे में फूल लपेट कर रखते हैं और जाकर रस्सी जब खींचते हैं तो अगर सही रस्सी खींचेंगे तो फौरन फूल झड़ने लगते हैं ऊपर से, और रस्सी गलत खींचे बांधते हैं उसको सही तरीके से अपने एतबार से। मैं गया तो पहली बार मैंने खींचा तो खींचा नहीं ठीक से, और जब खींचा तो ऊपर से फूल बरसने लगे। ऐसे ही दुरूद व सलाम है, दुरूद व सलाम में फूल लपटे हुए हैं रहमत के, जो सही तरीके से पढ़ेगा बस ऊपर से बरखा होगी रहमत की, फूलों की बारिश शुरू हो जाएगी, लेकिन होना सही चाहिए। इसलिए
आदमी को वही अल्फाज इस्तेमाल करने चाहिए, कोशिश करनी चाहिए जो ख़ुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिए हैं। इसलिए आपने देखा हो जो लोग उसको बांधते हैं वो वहाँ खड़े रहते हैं, कहते हैं इस तरह खींचिए, जो नया आदमी आता है कहते हैं इस तरह खींचिए, तभी फूल झड़ते हैं, और गलत खींच लिया तो नहीं झड़ते। इसलिए यहाँ पर भी दुरूद व सलाम उसी अंदाज से हमको पढ़ना चाहिए जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, तो फिर ऊपर से फूल झड़ेंगे रहमत के और आदमी निहाल होता चला जाएगा। और आपने उसके साथ साथ ये भी फरमाया कि एक शख्स हज़रत उबै इब्ने काब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपकी खिदमत में हाजिर हुए और उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल मैं आप पर कसरत से दुरूद पढ़ता हूँ, तो कितना दुरूद पढ़ा करूँ? तो आपने फरमाया जितना चाहो। तो उनका एक चौथाई का जितना चाहो, तो अगर ज़्यादा कर लो तुम्हारी बेहतर है, तो उनका आधा का अगर और जितना चाहो ज़्यादा कर लो तो और बेहतर, दो तिहाई तो उनका के और ज़्यादा कर लो तो और बेहतर है। तो उन्होंने कहा बस फिर आप पर दुरूद ही पढ़ा करूँगा, आप पर दुरूद ही पढ़ा करूँगा। वो है कि जितनी नफली असकार हैं और नफली अशगाल हैं सबको छोड़कर मैं दुरूद ही दुरूद पढ़ता रहूँगा। तो आपने फरमाया तुम्हारे सारे गम दूर हो जाएंगे अगर तुमने ऐसा कर लिया, सारे गम दूर और सारी परेशानियाँ ख़त्म और सारे गुनाह बख्शे बख्शाए, सब ख़त्म हो जाएगा। यानी दुनिया भी संवर जाएगी, आखिरत भी बन जाएगी। अगर दोनों जगह कामयाबी चाहिए तो बस दुरूद पढ़ते चले जाइए और अपनी ज़बान पर अपनी ज़बान को दुरूद व सलाम से तर रखिए, क्योंकि दुरूद व सलाम ऐसी बरकत की चीज़ है, एक लीजिए दस पाइए। तो अब जाहिर है कि जिसको दस रहमतें एक बस एक दफ़ा कहने पर होंगी तो उसका क्या आलम होगा, कितना मिलता चला जाएगा। यानी ये तो बिल्कुल फौरन मिलेगा और जितना हम पढ़ते जाएंगे उतना ही बढ़ता जाएगा, जितना पढ़ते जाएंगे उतना ही बढ़ता जाएगा, यहाँ तक कि सारी परेशानियाँ जब अल्लाह की तरफ से रहमतें आएंगी तो परेशानियाँ कहाँ रह जाएंगी, परेशानियाँ खुद बहुत काफूर हो जाएंगी, परेशानियाँ बिल्कुल अंधेरियों की तरह होती हैं, तारीखियों की तरह, जब रोशनी आप जलाएंगे तारीखियाँ ख़त्म हो जाएंगी। तो दुरूद शरीफ की रोशनी आप अपने यहाँ जला लीजिए तो तारीखियाँ दूर होती चली जाएंगी। लेकिन हाँ, उसमें सबसे अहम है नमाज, जितनी नमाज पढ़ेंगे उतना दुरूद व सलाम पढ़ेंगे, जितनी नमाज पढ़ेंगे उतना ही दुरूद व सलाम पढ़ेंगे, और उसके अलावा फिर दुरूद व सलाम पढ़ते चले जाएं। ये नहीं कि महफिल होगी तो पढ़ेंगे, और वो भी उन अल्फाज में जो साबित नहीं रसूल पाक अलैहिस्सलाम से, तो फूल कैसे झड़ेंगे। वैसे ही जैसे मैंने कहा सही तरीक़े से होना चाहिए तो ऊपर से फूल झड़ते हैं, फूल तो लपटे हुए हैं उसके अंदर, दुरूद व सलाम के अल्फाज में फूल ही फूल हैं, रहमत ही रहमत के फूल, बरकत ही बरकत के फूल। लेकिन वो उस वक्त गिरेंगे आप पर, उस वक्त जब आप सही तरीके से उनका नाम नामी लेंगे। इसलिए कि यहाँ मामला बड़ा नाजुक है, अल्लाह ताला का मामला। एक साहब ने शेर कहा था कि बा खुदा दीवाना बाशी बा मोहम्मद होशियार, बा खुदा दीवाना बाशी बा मोहम्मद होशियार, यानी दरबार रिसालत में अलैहि अफ़ज़लुस्सलात व उसके तस्लीम में जब आएँ तो बहुत होशियारी से आना चाहिए। इसलिए कि अगर आपकी तारीफ में आगे बढ़ गए तो भी बेअदबी व गुस्ताखी, और आपकी पूरी तारीफ नहीं की तो भी बेअदबी व गुस्ताखी, मामला बड़ा नाजुक है। यानी अगर आपको खुदा बना दिया तो ये बहुत ही बेअदबी व गुस्ताखी है, और अगर जो आपका हक है वो भी अदा न किया और बेअदबी और गुस्ताखी किसी दर्जे में हो गई तो उससे बढ़कर बुराई क्या होगी। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में बहुत एहतियात रखनी चाहिए कि जैसे किसी बड़े के दरबार में जाते हैं तो बहुत अदब से बैठते हैं, कोई गुस्ताखी ना हो जाए कि फिर जो किया कराया है सब मलिया बैठ हो जाए। ये याद रखिए जिस तरह शिर्क से सारे आमाल बेकार हो जाते हैं, वैसे ही रसूल पाक अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी से सारे आमाल बेकार हो जाते हैं। दोनों कुरान में है साफ साफ, लई नशरक का लयासन अमलुक, अगर तुमने शिर्क किया तो सारा तुम्हारा किया कराया मलिया मेट, और ऐसी ला तजहर कजहरी बात
ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون, یعنی نبی کے دربار میں آ کر جس طرح آپس میں بات کرتے ہو بے تکلفی کے ساتھ اور آوازیں اٹھا بلند کر کر کے, نبی کے دربار میں آ کے اس طرح باتیں مت کرنا, کہیں تم نے اپنی زبان سے کچھ بات کہی یا آواز تم نے زیادہ زور سے نکال دی تو خطرہ اس بات کا ہے کہ تم کو پتہ بھی نہیں چلے گا, تمہارا سارا کیا کرایا ملیہ میٹ ہو جائے گا. دونوں باتیں بڑی خطرناک ہیں, شرک بھی اسی درجے میں خطرناک ہے اور بے ادبی بھی اسی درجے میں خطرناک ہے. اس لیے بہت ادب کے ساتھ دربار نبوی میں حاضر ہونا ہے کہ خدا کا شریک بھی آپ کو نہیں بنانا ہے, خدا کا بندہ ہی سمجھنا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ بے ادبی و گستاخی کسی پہلو کو آپ کے دربار میں نہیں آنے دینا ہے, نہ زبان سے نہ عمل سے, کہ خدا نخواستہ وہیں سے ہمارا جو کچھ ہم نے اب تک کیا ہے سب ملیا میٹ ختم ہو جائے. تو اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ پر درود بھیجو, اور پھر درود کا طریقہ بھی آپ نے بتا دیا. صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول کیسے آپ پر درود بھیجیں, تو آپ نے فرمایا اللهم صل علی محمد وعلى ازواجه وذریته كما صلیت علی آل ابراہیم وبارک علی محمد وعلى ازواجه وذریته كما بارکت علی آل ابراہیم انک حمید مجید. یا جو درود ابراہیمی پڑھتے ہیں یہ صیغہ آپ اسے اختیار کریں, درود ابراہیمی پڑھتے ہیں وہ اختیار کریں, یا اللہ اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی رحمت نازل فرما اور ان کی آل پر بھی, ان کے گھر والوں پر بھی, ان کے چاہنے والوں پر بھی نازل فرما, اور جس طرح تو نے حضرت ابراہیم ان کے گھر والوں پر رحمت نازل فرمائی ہے اور برکتیں نازل فرمائی ہیں ویسے ان کو برکتیں عطا فرما, یعنی جس طرح حضرت ابراہیم کی اولاد میں اللہ نے برکت عطا فرمائی کہ نبیوں کا سلسلہ جاری ہو گیا, حضرت ابراہیم کو اللہ نے خوب نوازا. کس طرح نوازا ہے وہ حضرت ابراہیم کی سوانح اٹھا کر دیکھیے, کس طرح انہوں نے مجاہدہ کیا اور اپنے کو تجا ہے اللہ کے لیے اور اللہ کے کام کے لیے, تو اللہ نے پھر ان کو کیسے کیسے نوازا ہے اور کیسی اولاد عطا فرمائی کہ آنکھوں کی ٹھنڈک بنی اور پھر آپ ہی کی اولاد میں رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے. ایسے ہی آپ کے لیے بھی دعا کرنی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو آپ کے ماننے والے آپ کے گھر والے خاص طور سے اور آپ کے ماننے والے ان کو بھی ان کے یہاں بھی یہ سلسلہ جاری رہے اور ان کے گھروں میں بھی رحمت و برکتیں چلتی رہیں, یہاں تک کہ ان کے یہاں بھی ایسے نمونے آتے رہیں جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نقش قدم پر چلنے والے اور ویسے ہی ہدایت پر رہنے والے اور ہدایت کا کام کرنے والے ہوں. اور اسی سے یہ بھی ہے کہ حضرت مہدی بھی تشریف لے آئیں آخر میں, ایسے ہی برابر وہ سلسلہ جاری رہے تاکہ حضرت مہدی جو ہدایت یافتہ ہوں گے اور لوگوں کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے راستے پر چلانے والے ہوں گے وہ ان کے ہاں پیدا ہوں اور اس کے ذریعے سے سارے عالم میں پھر عدل و انصاف قائم کیا جائے اور رحمت کی وہ بارشیں پھر لوگوں کو آنکھوں دیکھیں آنکھوں سے نظر آئیں جو پہلے دور میں نظر آئیں تھیں. اس لیے کہ الفاظ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب تم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھیجو تو خوب اچھی طرح بھیجا کرو, بہت اچھے طریقے سے بھیجا کرو, تم نہیں جانتے ہو سکتا ہے یہ تمہارا درود بارگاہ نبوی میں پیش کیا جائے. تو لوگوں نے عرض کیا آپ بتائیں کیسے پیش کریں, تو آپ نے اپنے انداز سے مست ہو کر گویا کہ یہ کلمات عطا فرمائے, اللهم اجعل صلاتك ورحمتك وبركاتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة, اللهم بعث مقام محمودا يغبطه به الأولون والآخرون, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, دیکھو یہ کہو کہ اے اللہ اپنی رحمتیں اپنی برکتیں جو سارے انبیاء کے امام ہیں ان پر نازل فرما اور جو سارے اہل تقویٰ کے پیشوا ہیں ان پر نازل فرما, جو سارے نبیوں کے خاتم ہیں اور تیرے بندے ہیں اور تیرے رسول ہیں اور بھلائی کے امام ہیں اور بھلائی کے رہنما ہیں
और रहमत के रसूल हैं, उन पर रहमतें और बरकतें नाजिल फरमा, और उसके बाद फिर उनको मकाम महमूद अता फरमा जो अव्वल व आखिर सब के लिए काबिल रश्क हो जाए, कि जिसको जो आप ही को मिलने वाला भी है, आपने फरमाया मुझसे मेरे लिए वसीले की दुआ किया करो, और मैं वसीला एक मकाम है जो रसूल पाक अलैहिस्सलाम ही को मिलेगा, और आपने फरमाया भी ये अल्लाह ताला मुझे ही अता फरमाएगा, लेकिन उसके लिए तुम लोग दुआ भी किया करो। इसीलिए अजान में वो दुआ करवाई गई है, अल्लाहु रब्बा हाज़ी दावत काम जो सलात कामआत मोहम्मद वसीला तवल फ़दीला। तो वसीला जो है ये दुआ इसलिए कराई गई है कि आपको मिलना तो है ही है, लेकिन सारी उम्मत कह रही है कि हमारे हजरत को वो मकाम अता फरमा दे, हमारे हजरत को वो मकाम महमूद अता फरमा दे, वसीले का जो सबसे ऊंचा दर्जा है वो अता फरमा दे। जब सारी उम्मत मिलकर कहीं मिलना तो है, लेकिन कहलवाया भी जा रहा है, इसमें भी हमारा ताकि हिस्सा हो जाए, इसलिए कि जब हम दुआ करेंगे तो हमको भी वो चीज़ें मिलेंगी। जैसे कि मैंने कहा रहमत की दुआ करोगे तो ऊपर से रहमतें नाजिल होंगी, बरकत की दुआ करेंगे तो ऊपर से बरकतें नाजिल होंगी, मकाम बुलंद की दुआ करेंगे तो हमको भी मकाम बुलंद का कुछ हिस्सा मिल जाएगा। अल्लाह ताला हम सबको रसूल पाक अलैहिस्सलाम पर दुरूद भेजने की तौफीक अता फरमाए, और चलते फिरते उठते बैठते और हर मौके पर आपको याद रखें, और आपके लिए दुरूद सलाम का तोहफा भेजते रहा करें। वाह।